अस्सलाम वालेकुम। हाल सुनाओ चंगे वे ठीक ठाक। आज असा मेरे मैं घर दो वापसी मैं कराची को घर देने लगे इंशाल्लाह हुन खड़ो थे रास्ते से पहले भी लोग ना बड़ा थे क्योंकि बहुत चढ़े हैं थोड़े में रात को सुता नाम नींद आ गई है बात थे हुन इधर थोड़े खड़े हैं गली का काम करवाना है तो थे थोड़ा खड़ो गए गली का काम करवाने पैन के बाद इंशाल्लाह वाला रवाना थी सो इंशाल्लाह बस शुरू करें पहले लोग आईदा इन दी जिंदगी बहु मगर दी जिंदगी होंदी है बहु प्यारी जिंदगी कंटेनर इन दी बहु ना को घर है ना को काज है घर ही है ना दा हर सही है बड़ा मजा आंदा पे ना को थकेड़ा थींदे ना कोई काशे नींद आवे तो सो वञो तो अंदर अंदर तो हुन माहौल दिखे इंशाल्लाह एक नंबर काम कराने आई को सदा भी लोग होते सराय के उर्दू मुर्दू बोल खा ले ये सदा खड़ा ड्राइवर काम चले एक गड्डी चली खड़ी होता है बहुत मजे दी जिंदगी आंदी परदेस परदेस बस वदन ते मस्त माहौल है माशाल्लाह प्यारी गई ये सदा वाला ड्राइवर बहुत अरसे बाद इंदी एक दे दे पे अच्छा ना क्योंकि नेट दी बहुत शौक है वो प्यारी माशाल्लाह गड्डी ये है भी रिश्तेदार सदा सामने आना इंशाल्लाह गड्डी के अंदर माहौल चेक करो बहुत प्यारा बड़ी ये तारी दा सुविधा से बस हुन इंशाल्लाह गड्डी तैयार थी गई इंशाल्लाह रवाना थी अल्लाह खैर करे फिर माशाल्लाह गड्डी अंदर वो पूरी सेटिंग करवाई वदी मजे दी डेकोरेशन थी वदी तो मजे दी सुमण दी छाए ये अफ्तारी वास्ते किदा से क्योंकि आज करे सू ड्राइवर दी अफ्तारी अफ्तारी वास्ते किदे से इंशाल्लाह चार्जिंग था ये ड्राइवर से बंद हाय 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 माशाल्लाह सोनी सेटिंग कराई बस हम चिंदे पे रवाना इंशाल्लाह रवाना ठीक है इंशाल्लाह वता को शाम में ले के रही शाम को बाद इफ्तारी करे हैं बात भाई नहीं चल रही उठी ना A few moments later. बस होटल से खड़ गए नमाज पढ़ू चाहिए इंशाल्लाह नमाज के बाद ना इंशाल्लाह गए थे A few moments later. बस ये नमाज पढ़ के थे इंशाल्लाह ते टॉपिक भूल गया पूरा बना रहे
नमाज पढ़ के मस्जिद की टॉपी तो सिर से रखी मुझे तो भला भूल गया इंशाल्लाह सामने गड्डी खड़ी है थी नमाज पढ़ के गड्डी से पता रवाना सुने पता नहीं अबू को मामू दे संती करने इकट्ठे अफ्तारी करें अब हैं सही ये ना जिंदगी है इतों दी हैं ड्राइवर ने जिंदगी मदद दी या सोनी जिंदगी है घर ही है हर शही है ना मास ना कह सुन ना कह मस्त माहौल जिंदगी है इंशाल्लाह बस दे सफ़र करेंगे माशाल्लाह गली को प्यार रखी दिया ठीक है भाई इंशाल्लाह रवाना ठीक है और खैर नल इंशाल्लाह बात गली के बैग है नमाज पढ़ के वेंदे पे इंशाल्लाह ड्राइवर साहब खाले तो वो बैठा हो जाए रात को चेंज शायद सीजन माशाल्लाह गली दी डेकोरेशन तो चंगी कर रही हो सोनी रात को नाइट ड्राइवर है बैठे इंशाल्लाह वेंदे पे रवाना ठीक है खजूर यार मायने खजूर के गिद्दी के उठे चाह बस ही में लोग देखें एंड करेंगे पे इंशाल्लाह शहरी वास्ते खड़ो गए थे होटल के सामने ये लोग एंड करेंगे पे अगले वीडियो की इंशाल्लाह सारे चैनल को सब्सक्राइब करो कमेंट्स करो और लाइक करो फेसबुक द पेज है होटल वीडियो उनको फॉलो करो इंशाल्लाह उन्हें भी वीडियो आसन अल्लाह हाफिज़।